क्या आप जानते हैं प्याज छठी सबसे ज़्यादा पॉपुलर सब्जी है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे प्याज के बारे में और उजागर करेंगे प्याज के कुछ अद्भुत रहस्यों को तथा जानेंगे कैसे ये हमें फ़ायदा पहुंचा सकती है। सबसे पहले हम बात करते हैं प्याज के कुछ न्यूट्रिशन फैक्ट्स के बारे में। इसमें क्या क्या न्यूट्रिशंस पाए जाते हैं। सबसे पहला न्यूट्रिशन जो इसमें पाया जाता है वो है कैल्शियम, फिर आयरन, विटामिन B6, मैग्नीशियम, फॉस्फोरस, पोटेशियम, सल्फर और क्वर्सेटिन नाम का एक एंटीऑक्सीडेंट। दोस्तों, दुनिया में सबसे ज़्यादा लोग दिल की बीमारियों से परेशान होते हैं, पर क्या आप जानते हैं प्याज आपको दिल की बीमारियों से बचा सकती है। दरअसल प्याज में जो क्वर्सेटिन नाम का एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है वह कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने में हमारी मदद करता है तथा यह उसे कम भी करता है, जो कि हृदय रोगों के लिए सबसे बड़ा कारक होता है। प्याज में एंटी इन्फ्लेमेटरी पदार्थ भी पाए जाते हैं, जिससे यह हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में हमारी मदद करता है। प्याज के अगले फायदे के बारे में जानने के लिए हमें यह जानना होगा कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ कैंसर प्रिवेंशन एंड रिसर्च की रिपोर्ट के अनुसार हर साल भारत में करीब 22,50,000 व्यक्ति छोटे बड़े विभिन्न तरह के कैंसर्स का शिकार हो जाते हैं। मगर आप यह जानकर अचंभित होंगे कि प्याज में जो एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है यह रहस्यमयी तरीके से हमें कई प्रकार के कैंसर से बचाए रखता है। क्या आप जानते हैं कि प्याज हमें डायबिटीज को कंट्रोल करने में भी हमारी मदद करता है। दरअसल प्याज एक रूट वेजिटेबल है और रूट वेजिटेबल होने के कारण इसमें क्रोमियम पाया जाता है। क्रोमियम हमारे शरीर को अत्यंत ज़रूरी होता है, लेकिन बहुत ही कम मात्रा में, जो कि प्याज से हमें मिल जाता है। क्रोमियम हमारे शरीर में ग्लूकोज को सेल्स तक पहुंचाने का काम करता है, जिससे हमारे ब्लड शुगर को कंट्रोल करने में हमें मदद मिलती है। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, अगले फायदे के बारे में जानते हैं। प्याज में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज भी पाई जाती हैं, जिसकी वजह से यह विभिन्न बीमारियों से लड़ने में हमारी मदद करता है। जैसे अगर हमें हल्का बुखार, खांसी या जुकाम हो गया है, तो अगर हम कच्चे प्याज का सेवन शहद के साथ करें तो हमें बहुत ही फायदा मिलेगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में हम प्याज के अन्य रहस्यों को उजागर करेंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें तथा हमारी इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।